So I think the writing board is visible to you. Yes, sir. So we are discussing about frequency modulation, right? Frequency modulation we have already developed the relation, that is the standard relation we have developed, that is AC cos 2 pi FCT plus beta, this is your beta, sine 2 pi FMT, right? This is for your sinusoidally modulated signal, right? Where beta we have defined as delta F by FM, and this is called your modulation index. Okay, so this equation is really a bit complex equation, so how mathematical analysis is not easy for that. Okay, so we'll analyze in, so now we can divide this modulation in two form. Number one is when beta, that is modulation index, is less than 1. Okay, so this we call it as, this we call it as narrow band FM. Okay, and when beta is greater than 1, this we call it wide band FM. Okay, so this becomes here that we short called narrow band FM, and this we called wide band FM. Okay, so wide band FM, if you see from this relation, if beta is less than 1, then delta F, which is the frequency deviation, will be less than FM. Okay, and when beta is greater than 1, obviously the delta F will be much higher than your FM. So actually it is the frequency deviation that depends the bandwidth. Bandwidth we'll see So this band means, this is the bandwidth. Theek hai na? So bandwidth actually means bandwidth. Theek hai na? This bandwidth. What is the bandwidth of this signal? बिफोर गोइंग टू डायट आई थिंक थोड़ा सा तुम लोग कल का मैंने जो है इसको मैं फिर इसके बाद हमने आपको दिखाया था सिग्नल फ्रिक्वेंसी फॉर दिस फ्रिक्वेंसी मॉड्यूलेशन रिमेन द सेम इसको भी देख लो
So these are the stand waveforms for your sinusoidally modulated signal. This is your input signal, that is the baseband signal. This is, we call it message signal, right? And as you know, this is your high frequency carrier signal. So its frequency will be FM. Here its frequency your FC, and this is your modulated signal, right? So in FM, what we see is that in FM we say that is this carrier frequency FC becomes variable, and this becomes dependent to your instantaneous value of modulating signal, right? So if you see here, that is, this is the carrier, this is unmodulated carrier, so its frequency is constant. But this modulated signal, if you see that the frequency where the magnitude is high, so the frequency is high, okay? So this is the highest frequency, okay? And where magnitude is negative, so the frequency becomes less than FC, right? Frequency becomes less than FC. You see here, and frequency, so this frequency is the lowest frequency. So this is the highest frequency, and this is the lowest frequency, okay? And as I told you, that is, so in practice, this FI will become FC plus delta F. So the max plus minus, in fact, you can say, sorry, plus minus. So here it is FC. So this is your FC minus delta F, and this is your FC plus delta F. Okay, so this is the high frequency and this is the lowest frequency. So what we, but one more important thing is that is, and this is your constant. The AC will remain the constant. So because of this constant, the FM frequency modulation are immune to noise, this means their reception will be of high quality. This is called high quality reception. High quality reception. Okay. So reception will be very high. Okay, that is the, so one of the most important merit of this FM is that is, its reception is high, and reception high because it is immune to noise. And why it is immune to noise? Because AC is constant. So everything has a reason, okay? Why it is immune to noise? Because the amplitude is constant. You see, the amplitude is constant, okay? Your amplitude is constant. Whereas in AM, the amplitude keeps on varying. Okay, if you see the AM, it keeps on varying. Okay, so this is, that is why the AM has a very noise. So, and this is why you see the FM is becoming more and more popular. Okay, and what will be the power? Kitna hoga iska? Jab batao to. What will the power requirement of FM? कितना हो जाएगा? एनीबॉडी? हाँ जी, पावर कितना होगा? तुम्हारे पास इक्वेशन तो दिया हुआ नहीं है, दिस इज द इक्वेशन, इससे पावर कितना हो जाएगा? इस सिग्नल का पावर कैलकुलेट करो,
यही प्रॉब्लम है मतलब जो है। लोग कहते हैं सर ये वाला काम क्यों करते हैं आप, है? सवाल मुझसे पूछ लेते हैं। हाँ जी क्या हुआ, कोई है यहाँ पे? हाँ इंटीग्रेट कर देंगे एक निकालो ना मिनट इंटीग्रेट अभी। करके। एनीबडी एल्स, किसी को आया अभी तक क्लास में? अनस क्लास में हो? नहीं है। यस सर कैलकुलेट कर रही थी। कैलकुलेट कौन सा कैलकुलेट कर रहे हो जी, इतनी लंबी कहानी थोड़ी इसमें जो कैलकुलेट करने की है ना, ये तो 30 सेकंड का सवाल है। रोहित तुम हो क्लास में आज? यस सर ऐसे कैलकुलेट कर रहा हूँ सर। कैसे कर रहे हो कैलकुलेट? सर थ्रू इंटीग्रेशन सर। इंटीग्रेट करोगे तो फिर तो अगले साल होगा इंटीग्रेशन तुम्हारा। जब हम करें तुम्हें 30 सेकंड में सवाल है तो इसका मतलब इंटीग्रेट नहीं करना है ना, कुछ पढ़े नहीं क्या तुम लोग जो है? इसका इंटीग्रेट करके बता रहा हूँ कितना आएगा ना। इतना आसानी से इंटीग्रेट कर लोगे इसको तो फिर तुम अगले साल तक रहोगे। अभी तुमको पहले उस दिन क्या तुम्हें बताया था सिग्नल का, वो ये सिनुसाइडल सिग्नल तुम्हारे पास लगा हुआ है ना, एसी कॉस थीटा है, ये तुम्हारे पास है एसी कॉस थीटा। थीटा की वैल्यू अलग हो गई है, डजन मैटर्स, थीटा टी तुम्हारा छोड़ दो इसको, राइट। तुम्हारा वोल्टेज किस पे डिपेंड करेगा, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड करेगा कि एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करेगा? एम्पलीट्यूड इसकी आरएमएस वैल्यू कितनी हो गई? हाँ इसी बार वो तो अबे तुम्हारा आ गया, तुम्हारा इसको एसी बाय रूट टू हो गया। अब इसकी पावर कितनी आएगी इसकी? इसको स्क्वायर कैलकुलेट करके बार बताओ भाई इस बार भाई यार क्या बी स्क्वायर है? बी कहाँ से आ गया जी? मतलब एम्पलीट्यूड एसी बाय एम्पलीट्यूड रूट टू इसका का बी है कि स्क्वायर एसी है? हाँ एसी बाय इसमें रूट टू पावर का कितना आ गया स्क्वायर। ये तुमको कैलकुलेट नहीं करा तुमको गधा? एसी स्क्वायर बाय टू में कैलकुलेटर नहीं था क्या तुम्हें पास? हाँ सो दिस इज व्हाट इज दिस कैरियर तुम्हारे पास क्या है, व्हाट इज द कैरियर? सीटी कितना है? सीटी क्या है तुम्हारा? इसी कोस टू पाई है तुम लोग को लगता नहीं कि तुम लोग कितने पूरी क्लास तुम्हारे कितने गधे हैं? हाँ जो सवाल अभी पढ़ाए 2 दिन पहले उसको तुम्हें नहीं पता है, इसलिए कि तुम्हारे पास तुम लोग ना नोट लेके बैठे हो ना तुम्हारे दिमाग में कुछ याद रहता है ना तुम्हारे पास नोट है। इसकी पावर कितनी होगी, इसका पावर कितना होगा? एसी स्क्वायर अपॉन टू। कोई सवाल का जवाब पूछो तुम इमीडिएटली 2 सेकंड में दे दो। सो दिस इज क्या है, ये कैरियर की पावर है ना, सो दिस इज द सेम पावर। सो इसमें क्या हो गया कैरियर पावर, दिस पीसी क्या हो गया, दिस इज कॉल्ड पीसी, ये तुमको अब तो पढ़ा रखा हूँ। इसकी पावर एएम से ज्यादा कि कम है? एफएम की जो पावर रिक्वायरमेंट है वो एएम से कम है कि ज्यादा है बताओ? सर कम है सर कम है कम है। कितनी एएम की है सर उसमें? सर एम स्क्वायर अपॉन टू पीसी और चाहिए देता है उसमें तो 1.5 पीसी है, नहीं है एम की? हाँ तो कम कहाँ से हो गया? यस सर उसमें मैक्सिमम पावर 3/2 चाहिए पीसी के। यस सर तो तुमने सवाल तुम्हारा नंबर 0 मिलेगा ना। इस साल कितने बच्चे फेल होने को तैयार बैठे हैं बताओ मुझे? ये तुम ये नहीं कहोगे कि पढ़ाई तुम्हें नहीं गया था, तुम्हें पढ़ाई कि नहीं पढ़ाया गया था तुम्हें? तुम लोग को सीधी बात है कि सर बस सवाल मत पूछो बाकी सब कर लो हमें जो है, खाली हम तो भेड़ की तरह से बैठे हैं खाली सुनने के लिए।
इसलिए कभी सोचता नहीं तुमसे सवाल पूछूं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि तुमको पढ़ाने का मतलब ही नहीं तुम्हें जो है, खाली किताब से रट लो तुम लोग। कहाँ पढ़ा रहा था बस वो खाली कुछ नहीं पढ़ते। ठीक है ना, सो पावर, चलो तुम बस लिखते जाओ। तुम लोग से क्या पढ़ा, मैं तो पढ़ाने का मेरा मूड ही खत्म हो गया। तुम लोग घटी, इतनी कमजोर क्लास मैंने लाइफ में देखी मैंने तुम लोगों की। सो लेट अस फिनिश इट। कुछ लेट अस कम वन बाय वन, नैरो बैंड एफएम को पहले कर लेते हैं। ठीक है ना, तो लेट अस नैरो बैंड एफएम। सो इन नैरो बैंड एफएम यू हैव सीन दैट इज बीटा इज लेस देन वन। ओके, दिस इज द कंडीशन फॉर नैरो बैंड एफएम। ओके, एंड द स्टैंडर्ड इक्वेशन वी हैव टेकन फॉर दैट इज योर AC, this is the standard equation of FM, AC cos 2 pi FCT plus, क्या था ये? बोलो क्या था? फिर कहाँ से तुमसे पूछ रहे हैं? बीटा टाइम ऑफ साइन 2 पाई FMT। बीटा टाइम ऑफ साइन 2 पाई FMT। बीटा साइन 2 पाई FMT, ठीक है ना? So this is the standard equation. So here we say that is beta is less than S, M. ठीक है ना? So this means this इसको पहले ब्रेक कर लो, इसको cos A plus B वाले फॉर्मूले में ब्रेक करो, कितना हो जाएगा? इसको बोलो जाता हूँ cos A plus B कितना हो गया? तुमसे मैं लिख के लाया करूं। cos a plus b जो दिस इज योर a, दिस इज योर b मान लो इसको, तो cos a cos b तू होता कि नहीं होता? तू नहीं होता सर। cos a cos b minus sin a sin b। ओके, सो cos a cos ये तू नहीं होगा यहाँ पे? नो सर। नहीं सर, नहीं सर, अंदर है कि नहीं होगा? a c cos 2 pi f c t into cos beta साइन, इसको चाहो तो ब्रैकेट में कर लो, इसे ब्रैकेट में साइन 2 पाई एफएमटी। ठीक है ना? और क्या बोला, माइनस साइन ए साइन बी? यस सर। तो यस सर, ए सी साइन 2 पाई एफसीटी इनटू साइन बीटा साइन 2 पाई एफएमटी। ठीक है ना? So, ये आपने ब्रेक कर लिया वो सिंपल फार्मूला लगा करके। ठीक है, नाउ यू सी हमने क्या किया, हियर वी आर टेकिंग बीटा लेस देन वन, दिस इंप्लाइज दैट
this beta sine 2 pi fmt, ये कितना हो जाएगा? Less than 1 हो जाएगा, ठीक है ना? Because sine theta के maximum value 1 होती है, it will be less than 1. So you know that is sine theta. If theta is very small, that is less than 1, okay, so sine theta is equal to kya hota hai? Zero. Theta ke barabar ho jayenge. Sine theta is equal to zero. एक्चुअली में एंगल के ही बराबर हो जाएगी, ठीक है? हाँ, तो साइन तो थीटा होगा ना, बोलो. साइन थीटा इज इक्वल टू थीटा, ठीक है. एंड कॉस थीटा इज इक्वल टू 1. कॉस थीटा ऑलमोस्ट 1 हो जाएगी, ठीक है. ये तुमको मैथमेटिक्स में पढ़ाई गई थी, तुझसे वहां भी नहीं रटा गया. साइन थीटा इज इक्वल टू थीटा, दिस इज अप्रोक्सीमेटली, वी टेक अप्रोक्सीमेशन ऑफ कोर्स बिकॉज़ दिस इज इट इज नॉट एग्जैक्टली, बट इसी टाइप. सो साइन थीटा इज इक्वल टू थीटा and cos theta is equal to 1, okay? So because if it is 0, agar isko bilkul 0 le lo, to sin theta, sin 0 is equal to 0, to theta ho jayega, aur cos 0 is equal to 1, okay? Now if isi is cheez ko tum isme rakh do apne ht mein, kitna aa jayega? So then ht for narrow band fm will be equal to AC cos 2 pi FCT, ठीक है ना? क्योंकि ये कितना हो जाएगा, ये into 1 हो जाएगा, ये relation तुम्हारा 1 हो गया, और ये कितना हो जाएगा, theta हो जाएगा, ये हो जाएगा minus AC sin 2 pi FCT into beta sin 2 pi FMT, right? इसको थोड़ा सा और ढंग से लिख लो, ये हो जाएगा तुम्हारा AC cos 2 pi FCT minus beta AC sin 2 pi FCT into sin 2 pi FMT, ठीक है ना? That's good. थोड़ा सा इसको और कर लो. Now if you further do this, so इसको ऐसे कर लो, AC cos 2 pi FCT minus इसको कर लो sin A sin B के फॉर्म में, 2 sin A sin B कर लो, ये हो जाएगा बीटा AC by 2, और ये कितना आ जाएगा, sin A sin B कितना होता बताओ तुम? cos A minus B cos A cos A minus B, okay, पहले तो cos A minus B का मतलब हो जाएगा 2 पाई एफ सी माइनस एफ एम टी माइनस कॉस ए प्लस बी. यस सर. 2 पाई एफ सी प्लस एफ एम टी, ठीक है? एंड सो दिस बिकम्स योर ए सी कॉस 2 पाई एफ सी टी माइनस बीटा ए सी बाई 2 कॉस एफ सी माइनस एफ एम टी एंड प्लस ये बीटा ए सी बाई 2 कॉस 2 पाई एफ सी प्लस एफ एम टी, ठीक है ना? ये कोई बिल्कुल सिंपल मैथमेटिक जो आपने पढ़ा है उसी को लगा रहे हैं इसमें कोई. मैं एक चीज तुम लोग बताना चाहता था बार बार, लेकिन जो कि तुम लोग सीखने से कासिर हो, लेकिन मैं भी बताने पे मुजिर हूँ कि तुम लोग को रटने की जरूरत नहीं है, है ना? बेसिक जो फंडामेंटल मैथमेटिक्स पढ़ा है उसको याद होना बस, बेसिक चीज़ें, बाकी चीज़ें इंजीनियरिंग रटने की जितनी है, ठीक है ना? तो आपने क्या लाया, ये आपका एच टी आ गया, ठीक है ना? अब तुम देखो ये कौन सा बन गया, ठीक है ना?
इसको तो याद करो, कोई और में सिग्नल ऐसा देखा तुमने? याद ये कैरियर वेव हो गया, ठीक है ना, और ये क्या हो गया? लोअर साइड बैंड। लोअर साइड बैंड या अपर साइड बैंड, ये कौन सा बन गया? एफएम का, ये तो एएम बन गया ना तुम्हारा। यस सर, एएम का इक्वेशन यही है ना तुम्हारा? यस यस सर। तो इसका मतलब क्या हो गया कि नैरो बैंड जो एफएम है वो बिहेव करता है एएम की तरह से, ठीक है ना? इसका मतलब क्या हुआ कि नैरो बैंड एफएम बिहेव्स एज एन एएम, बस बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है, थोड़ा सा डिफरेंस है साइन का डिफरेंस। हाँ तो डिफरेंस तुम्हारा नहीं चलेगा, फेज एंगल इंपॉर्टेंट नहीं होता तुम्हारे अंदर, ठीक है ना, बट विद ए डिफरेंट फेज। तो इसका थोड़ा सा तुम स्पेक्ट्रम प्लॉट करो, कैसा होगा इसका स्पेक्ट्रम प्लॉट करोगे तो, है ना, जो माइन्यूट डिफरेंस है उसी से डिफरेंस बढ़ जाता है तुम्हारा, ठीक है ना। सो इसको अगर तुम प्लॉट करोगे स्पेक्ट्रम तो कैसे जाएगा तुम्हारा, ठीक है। नहीं पहले तो स्पेक्ट्रम प्लॉट कर रहे हैं ना, इसका स्पेक्ट्रम प्लॉट करोगे याद जगह नहीं है, थोड़ा सा ऊपर प्लॉट करना था मुझे। चलो दिख रहा था तुम लोगों को ना, दिख रहा जी? यस सर दिख रहा। हाँ जब तुम लोगों को नहीं दिखा तो मुझे बता देना, मैं थोड़ा बड़ा लिखने की कोशिश करूंगा। तो ये तो तुम्हारा हो गया एफ सी, राइट, और ये हो गया एफ सी प्लस एफ एम, दूसरा साइड बैंड, एफ सी प्लस एफ एम, और ये हो गया एफ सी माइनस एफ एम लोअर साइड बैंड। तो लोअर साइड बैंड का मैग्नीट्यूड नेगेटिव जा रहा है ना, ये नीचे आएगा, ठीक है ना, एफ सी माइनस एफ एम। ए एम के अंदर क्या होगा, इसका भी मैग्नीट्यूड पॉजिटिव होता है, ठीक है ना। सो ओनली डिफरेंस इज दिस। तो ये आपका नैरो बैंड का फ्रीक्वेंसी स्पेक्ट्रम हो गया, दिस इज द स्पेक्ट्रम प्लॉट। तुम लोग को बार बार कहूँ स्पेक्ट्रम प्लॉट इंपॉर्टेंट है, स्पेक्ट्रम प्लॉट आपका हो गया, ठीक है ना। अच्छा मैं इसको मिटा दे रहा हूँ यहाँ से थोड़ा सा ना ऊपर के, तुम मिल जाएगा ऊपरी जगह निकालते हैं। देखिए ये तुम्हारे लिए जरूरी है ना एक क्वेश्चन, इसको मैं हमारे पास क्या आ गया इक्वेशन नैरो बैंड का, ये पेस्ट करते रहो, बाद में करेंगे। तो ये इक्वेशन हमारा नैरो बैंड का आ गया, ठीक है सर। इक्वेशन में सर एक मिस्टेक है सर। बताओ ना सर, वो बीटा ए सी बाई टू पे जो कॉस लिखा है, कॉस के बाद सर टू पाई भी तो आएगा सर। हाँ तो लिख लो, तुम ही बताओगे तभी होगा ना, जो तुमने बताया वही लिखा मैंने। ये बात समझ में आ रही, इसका मतलब यही तो मैं चाह रहा हूँ कि तुम लोग जो है बकरी मत बनो, जो मैं गलत लिखूँ उसको बताओ कि सर गलत हो रहा है। करेक्ट करो उसको। तो क्या तुम बोल रहे थे सर, AC cos 2 pi FCT minus सर बीटा AC by 2 cos 2 pi होगा ना सर। अरे 2 pi लिखो, सेकंड टर्म में 2 pi लिखना रह गया बस, ये यस सर सेकंड टर्म में 2 pi, यहां भी 2 pi है, यहां 2 pi लिखा हुआ है, वो है सर लिखा, ठीक है ना। सो 2 pi FC हो गया, ठीक है। अच्छा ये तो हो गया तुम्हारा नैरो बैंड एफएम का, ठीक है ना। एएम का इक्वेशन क्या होता है, या लिखो तो एएम का इक्वेशन पर बोलते चले जाओ, एसी कॉस 2 पाई एफसीटी प्लस प्लस एम बीटा की बजाय यहां पे एम होता है, ठीक है ना। यस एम एसी बाय 2 बाय 2 कॉस 2 पाई एफसी माइनस एफएमटी, ठीक है ना, प्लस फिर से m आएगा, m m cos 2 pi
एफ सी प्लस एफ एम टी, मैंने जल्दी जल्दी लिख दिया, बस तुम सही लिखना, डोंट सी, ठीक है, तुम्हारे पास ऑलरेडी लिखा हुआ है, जस्ट फॉर योर रिमेम्बरेंस। अब जो इनका फेजर डायग्राम ड्रा करो, तो एक नैरो बैंड का ड्रा करो और एक उसका ड्रा करो फेजर डायग्राम, एंड यू प्लॉट, कौन सा हमारे पास कॉपी नहीं, हम प्लॉट कैसे करें, ठीक है, दोनों का फेजर डायग्राम, ये एक तीन सिग्नल आ गए ना, तो इनका फेजर ड्राम करके सम निकालो, तो पर नैरो बैंड में इधर कर दे रहा हूं, सो इफ यू डू दिस, और ये एम के लिए यहाँ पे कर दे रहा हूँ, ठीक है ना, सो ये मैं तुम लोग को ये पहले प्लॉट कर दूँ, अब फेजर प्लॉट करो, सो नैरो बैंड के लिए ऊपर वाला तुम्हारा, ठीक है ना, तो एक हो जाएगा कॉस 2 पाई एफ सी, तो ये तुम्हारा पहले कैरियर आ गया, ठीक है ना, कैरियर आ गया यहाँ के ऊपर, ओके, दिस इज योर कैरियर, इसका मैग्नीट्यूड जो भी रहेगा तुम्हारा, सो अब लेके हम इसको कैरियर, मैग्नीट्यूड नहीं लिख रहे हैं, फिर इसका आ जाएगा एफ सी माइनस एफ एम, ठीक है ना, बताओ ये किधर जाएगा, ये एक एंगल है, ओके, ये एंगल चेंज होगा तुम्हारा ना, सो ये एंगल किधर जाएगा बताओ, फोर्थ क्वार्टर नीचे है, फोर्थ क्वार्टर, ये इसके नीचे आएगा, यस, ये मान लो इससे थोड़ा सा एंगल इसका कम हो रहा है तो नीचे आएगा यहाँ से जीरो से, ठीक है, ये आपका इधर आ गया, ठीक है, ओके, और आपका जो है फर्स्ट सिग्नल, तो ये आपका सिग्नल इधर पे जाएगा, ओके, इसका नैरो बैंड का, तो ये आपका आ गया, मैग्नीट्यूड सेम रहेगा, इधर आ गया, इफ आई एम प्लॉटिंग इट करेक्टली, ठीक है, ओके, सो इन तीनों का सम निकालो कितना हो गया, सर इसमें सर ये सेकंड वाला टर्म सर नेगेटिव भी है ना, हाँ, तो पैक कैसे जाएगा बताओ, ये जाएगा अपोजिट डायरेक्शन में, उधर साइड जाएगा, अपोजिट डायरेक्शन में सर, इसके एंटी पैरेलल जाएगा, ये आ गया आपका, ठीक है, तो अब करो कितना हो गया इन दोनों का सम करो, अब सम निकालो कितना हुआ इसका, सम करो फिर कैसे करें, इन दोनों का सम करोगे ना, तो इस दोनों का सम कैसे आ जाएगा तुम्हारा, इस तरह से आता है सम, ठीक है ना, इसको फिर इसके ऊपर रखो तो ये आएगा तुम्हारा ना, तो ये सम हो जाएगा तुम्हारा, ये सम हो गया, और फिर इन दोनों का सम करोगे तो फाइनल सम कौन सा निकलेगा, सो द फाइनल सम विल गो दिस, ठीक है, यानी ये आपका एसी हो गया, ओके, ये आपका ये लोअर साइड बंद हो गया और ये अपर साइड बंद हो गया, ठीक है ना, तो द फाइनल सम आपका ये आ रहा है, द फाइनल रिजल्ट विल बी दिस वन, ओके, अब जा इसमें प्लॉट करो ए एम का प्लॉट करो, कहाँ से हो जाएगा, सेम प्लॉट होगा बट इसमें क्या होगा आपका मैग्नीट्यूड विल बी डिफरेंट, मैग्नीट्यूड को छोड़ दो क्योंकि वहाँ पे एम है बीटा है, ठीक है ना, बट यहाँ पे मैग्नीट्यूड डिफरेंट नहीं होगा, क्यों ही होगा,
यहाँ पे हमने m को भी लेकर लेस देन वन और बीटा को भी हमने लेस देन वन ही रखा है, ठीक है ना, एक याद रखना तुम लोग। तो इसलिए m और बीटा के वैल्यू में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, मैग्नीट्यूड विल रिमेन ऑलमोस्ट सेम, ठीक है ना। फॉर नैरो बैंड बीटा इज लेस देन वन, है ना, मैक्सिमम वन ले सकते हैं हमें, ओके, बट नॉर्मली वी टेक लेस देन वन, तो हम जीरो। और m की वैल्यू कितनी होती है, वो भी लेस देन वन होती है, वन मैक्सिमम वन हो सकती है, ओके, सो मैग्नीट्यूड विल रिमेन ऑलमोस्ट सेम, ठीक है। इसके बाद फिर क्या होगा, एक आपका जो है इसमें दोनों एक लोअर साइड बन जाएगा आपका और ये अपर साइड बन आ गया आपका, दिस एंगल विल रिमेन द सेम, ठीक है, ये एंगल दोनों का सेम रहेगा। अब इन दोनों का सम निकालो, कैसे निकलेगा तुम्हारा, ठीक है ना, ये तुम्हारा इस तरह से आ जाएगा, ठीक है। सो द फाइनल रिजल्ट्स विल बी, दिस इज योर लोअर साइड बैंड एंड दिस विल बी अपर साइड बैंड, ठीक है ना। सो द फाइनल रिजल्ट विल बी दिस वन, ओके, सो दिस इज द फाइनल फेजर डायग्राम। सो दिस विल बी द टोटल मैग्नीट्यूड ऑफ योर AM और यहाँ पे NB का पाया गया। सो ऑलमोस्ट दे आर सेम बट बिकॉज ऑफ वन दिस फेजर डिफरेंस देयर कैरेक्टरिस्टिक एंड शेप विल नॉट बी सेम, ओके, देयर विल बी स्लाइटली डिफरेंस, थोड़ा सा डिफरेंस आपका आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे क्या आ गया, एंगल आपका बिल्कुल सेम फेज में आ गया, यहाँ पे एंगल आपका जो है ये फेज एंगल आपको निकल के आ गया, ठीक है। सो दीज आर सम ऑफ द माइनर डिफरेंस, बट इसका सो दिस इज सिमिलर टू योर AM बट नॉट एग्जैक्टली सेम। सो एक्चुअली होता क्या है कि आप देखेंगे इट इज अ कॉम्बिनेशन ऑफ AM एंड FM, ठीक है, लेकिन ये तभी तक पॉसिबल होगा जब वन बीटा इज लेस देन वन, और लेस देन वन में जब बीटा लेते हैं तो इट शुड बी एटलीस्ट इक्वल टू, यानी नॉर्मल इन प्रैक्टिस हम जो लेते हैं इट इज 0.5, ठीक है ना, क्योंकि वन लोग है तो इतनी ज्यादा ये एग्जैक्टली दिस रिलेशन विल नॉट बी ट्रू, ठीक है। सो जितना बीटा का कम होगा उतना ही आपका नैरो बैंड होगा, ठीक है ना, और बीटा के वैल्यू तुम जीरो कर दोगे तो एग्जैक्टली नैरो बैंड हो जाएगा और फिर ये AM बन जाएगा सिग्नल, फिर FM रहेगा ही नहीं वो, ठीक है ना, ठीक है। सो नैरो बैंड को हमने ऑलरेडी कर लिया आपको जो है, ठीक है ना। नाउ वी विल गो, हाउएवर एज आई टोल्ड यू दैट इज इन प्रैक्टिस जो है आपका, मैंने बताया कि नैरो बैंड एफएम इज सेल्डम यूज, ये कभी यूज नहीं होता है, ठीक है ना, ये सिर्फ रिसर्च पर्पस के लिए, क्योंकि किसी छोटे स्मॉल स्केल में कहीं जोर पड़ सकती है, बट जो प्रैक्टिकल जिसको हम एफएम बोलते हैं दिस इज एक्चुअली वाइड बैंड एफएम, ठीक है ना। तो जितना हम एफएम सिग्नल सुनते हैं वो वाइड बैंड एफएम ही होता है, ठीक है ना, नैरो बैंड इज नोवेयर टू यूज, ये सिर्फ थियोरेटिकल है, पढ़ने के लिए है एंड विद सर्टेन स्पेशल एप्लीकेशंस दैट वी कैन सी फ्रॉम, कभी आपको जोर पड़े, बट इन प्रैक्टिस जब एफएम हम बोलते हैं तो उसका मतलब हो गया वाइड बैंड एफएम। तो आइंदा से जो हम एफएम पढ़ा रहे हैं आपको हैं वो वाइड बैंड एफएम, सो वी विल फोकस ओनली ऑन वाइड बैंड एफएम, ओके, बट एज ए इंजीनियर यू हैव टू सी द ऑल द एस्पेक्ट्स ऑफ योर पॉसिबिलिटीज और उसके एप्लीकेशन कहाँ पे है। सो नैरो बैंड एफएम फाइंड्स वेरी वेरी लिमिटेड एप्लीकेशन, बैंडविड्थ उसकी बहुत कम होगी तो फिर फायदा किया, और फिर उसमें FM के बजाय AM भी आपका आ जाएगा एंड दैट विल नॉट गिव द एग्जैक्ट मींस मेरिट्स ऑफ द FM दैट वी आर डिस्कसिंग। सो इन प्रैक्टिस वाइड बैंड FM इज योर FM, ठीक है, ठीक है। इसको मैं आज यहीं फिनिश कर रहा हूँ, देन वी विल डिस्कस अगेन, ठीक है। जो चीजें तुम लोगों को पढ़ाई है थोड़ा सा दिमाग में रटे रहो या नोट उसके रखे रहो अपने पास, सो डेट कि जब मैं कोई बात पूछूं तो नोट से देख के बता दो अपने। एनी क्वेश्चन हियर? सर मुझे एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन को लेकर था सर, कि हमने जो पढ़ा था सर एम्पलीट्यूड मॉड्यूलेशन, सर वो हमने साइन वेव के लिए किया था सर, तो प्रैक्टिकल में उसके लिए कैसे इस्तेमाल करेंगे इक्वेशंस? प्रैक्टिकल में तुम्हारे जो वेव है वो उसके लिए इस्तेमाल करोगे, एमटी पर उसका रिलेशन में क्या लिखा है, एमटी के टर्म दिया था ना, स्टैंडर्ड इक्वेशन रिटन फॉर एमटी, ओके, यस सर। तो अगर जो तुम ट्रायंगुलर वेव लेगो तो उसका मैथमेटिकल एनालिसिस करो, ट्रायंगुलर वेव लेकर करो, तुम स्क्वायर वेव लेके करो,
ठीक है ना। सर मतलब फॉरियर वगैरह का इस्तेमाल होगा उसमें, इस्तेमाल क्या मतलब होगा उसका? सर मतलब क्योंकि हमने जो सर वो इक्वेशन बनाई सर वो साइन वेव कंसीडर करते हुए हमने साइन वेव इसलिए लिया है ना कि साइन वेव का एनालिसिस मैथमेटिकल आसान है और तुम लोगों ने पढ़ा होगा इसलिए साइन वेव बनाया है, लेकिन प्रैक्टिकल में तो साइन वेव नहीं आएगा ना। आपका साउंड सिग्नल तो उसका जो वेव आएगा तो उस वेव को आप एनालिसिस करेंगे, उसी वेव को साइन वेव के एनालिसिस के तरीके अलग है। इफ यू हैव टेकन अ साउंड वेव, लेट अस से वॉइस कम्युनिकेशन है, तो साउंड साउंड वेव आपका आएगा, तो साउंड वेव का जो इक्वेशन आएगा कैसा होता है? रैंडम होता है, ठीक है ना। तो रैंडम जो सिग्नल आपका है, रैंडम सिग्नल के एनालिसिस के लिए आपको जो है आपको कौन सी थ्योरी यूज करनी पड़ेगी? आपको जो है प्रोबेबिलिटी थ्योरी यूज करनी पड़ेगी, ठीक है ना। सो आपको जो क्लास में पढ़ाया गया है मैथमेटिक्स, वो चीज पढ़ाई गई सबसे आसान वाली जो कि आप ऑलरेडी कर सकते हैं, बट अदरवाइज एनालिसिस इन प्रैक्टिस ये एम्प्टी की जो भी शेप आप लोगे, पहले एम्प्टी को डिफाइन करना होगा, ठीक है ना। फॉर एग्जाम्पल तुम लोग को एक प्रॉब्लम मैं दे रहा हूँ कि तुम एम्प्टी, तुम्हारे पास जो है दो सिग्नल आपके हैं, ठीक है ना, ए एम कॉस टू पाई एफ एम टी है और फिर प्लस आपका जो है एक जो है ए एम साइन टू पाई एफ एम टी है। मैंने आपको एम टी की बोलू, अभी आप जो पढ़ेंगे आप जो स्टैंडर्ड इक्वेशन है, लेट अस से एम टी इज इक्वल टू माइनस अल्फा टी, ये भी तो सिग्नल हो सकता है ना, एक्सपोनेंशियल सिग्नल, ठीक है, इसको करके देखो। सो दैट इज वाई यू हैव टू डू, बट वट आई हैव analyze you, that is how this is generated by using the most commonly used signal, but practice में आपको ये कभी भी नहीं मिलेगा, आपको बिल्कुल सही बात है। So जैसा signal होगा उसके analysis उसी mathematics से use होगी, so many mathematics and if it is very complex obviously you have to go for the computer simulation, और computer simulation के लिए आपको वही चीजें हैं जो आप manually करते हो उसको जो mathematical software से किसी ने simulate कर रखा है, okay। तो मैं एक चीज ये कहूँगा कि आप लोग जो इसको जो है जब आपका ट्रायंगुलर वेव है, ठीक है ना, एक स्क्वायर वेव के लिए करके देखिए आप, जब आपका एम टी स्क्वायर वेव है और एक एम टी आपका ट्रायंगुलर वेव है, इसको करके देखो क्या आ रहा है तुम्हारा, ठीक है ना, सिमुलेट करो। यू कैन टेक यूज द हेल्प ऑफ मैटलैब, आई टोल्ड यू टेक द हेल्प ऑफ मैटलैब एंड ट्राई टू सिमुलेट देम, ठीक है ना। एक्सपोनेंशियल को भी ले सकते हैं आप, है ठीक है ना, बट आपके लिए जो हम एनालिसिस कराएंगे प्रॉब्लम भी देंगे तो मोस्टली आपका साइनसॉइडल सिग्नल ही होगा, बल्कि इनफैक्ट दो सिग्नल विच इज डिटर्मिनिस्टिक सिग्नल, ओके, जिनकी वेव शेप आपको पता है, बट इन प्रैक्टिस द सिग्नल दैट वी यूज दे आर नॉट डिटर्मिनिस्टिक, दे आर रैंडम इन नेचर। सो फॉर द रैंडम सिग्नल द एनालिसिस यू हैव टू यूज प्रोबेबिलिटी थ्योरी, एंड प्रोबेबिलिटी थ्योरी इसलिए आपको सिग्नल सिस्टम में थोड़ा सा पढ़ाया जाता है, मैथमेटिक्स भी पढ़ाई जाती है, ठीक है। Any question? So let us say, I will finish here, we'll go further.